चिड़िया और उसके बच्चे पेड़ में घोंसले में आराम कर रहे थे। तो बिल्ली देखती है और वो पेड़ पे चढ़ने लगती है। वो बिल्ली भूखी थी, बहुत ज़्यादा भूख लग रही थी। फिर बिल्ली देख के कहती है, भूख तो फिर भी मिट जाएगा, लेकिन अगर मैं इन नई जानों को नुकसान पहुंचाऊं। भूखी बिल्ली को दया आ गई और वो चली गई। तब श्री कृष्णा ने उन्हें देखकर आशीर्वाद दिया।